हेलो एंड वेलकम टू बॉलीवुड वाला, आई एम सोनू। दोस्तों, आज इस वीडियो में हम रिव्यू करेंगे एक एक हिंदी पंजाबी फिल्म जिसका नाम है माइलस्टोन। नाम माइलस्टोन दिया, वो इंग्लिश में माइलस्टोन है, बट इसका अगर हम हिंदी ट्रांसलेशन करेंगे उसका हिंदी नाम होगा मील पत्थर। और इसका रिव्यू मैंने मेरी एक होनहार काबिल स्टूडेंट शुभू करेगी। आइए शुभू से पूछते हैं उनको फिल्म कैसे लगा। हाउ डिड शी फाइंड इट? शुभू, ओवर टू यू, लेट मी नो एंड लेट आवर व्यूअर्स नो आपको ये फिल्म कैसे लगा, अच्छा लगा, बुरा लगा, हाउ डिड यू फाइंड इट? It was a good movie. It was a pretty decent film, to be very honest. It was not outstanding or excellent or anything. Okay. Tell me, how was it paced? Screenplay kaisa tha? Fast paced tha? Slow paced tha? Kaisa laga aapko screenplay? Sir, kaafi, mere hisab se to kaafi slow tha. And that is one of the reasons why I found the movie good. Okay. Okay. Not outstanding, not mind-blowing. Aisa aapko nahi laga? Okay. Yes. स्लोनेस के वजह से, वो स्लगिश पेस के वजह से थोड़ा ड्रैग होता है फिल्म, आपको थोड़ा बोर्डम महसूस हुआ फिल्म देखते वक्त? हाँ, बिल्कुल, क्योंकि मूवी जब मैं देख रही थी तब काफी हद तक मुझे से लग रहा था कि यहाँ पे क्या चल रहा है। ड्यूरिंग द लास्ट 30 मिनट्स ओनली आई फाउंड कि लाइक हाँ चलो फाइन, देयर इज समथिंग दैट आई एम यू नो कमिंग टू नो, आई एम गेटिंग सम काइंड ऑफ क्लोजर। अदरवाइज आई फाउंड द मूवी टू बी अ लिटिल यू नो ड्रैगिंग, एंड बीच में देयर वाज अ पॉइंट व्हेन आई स्टॉप्ड and I watched something else because I was feeling like nahi ye bahut zyada drag ho raha hai. Okay, but how was the climax and the way it ended? You know, usually a film, you get to know how good a film is or how bad a film is the way it ends, and the last 30 minutes or so, to wahan par maza aaya aapko? Haan sir, last ka jo 30 minutes tha wo to bahut hi acha tha, because kuch kuch cheeze aise pata chal rahi thi, aur thoda matlab the movie does not have that much of drama. I'll say it is a very subtle movie, but it has got emotional content in it. It has got deep meaning in it, even though the movie is subtle. Everybody might not like it because it is very subtle. It does not have a lot of drama, but it's towards the end, ऐसे कुछ कुछ elements हैं जिससे audience might be excited. But the last part, when I saw the last scene, मैं थोड़ा confused थी कि क्या हुआ यहाँ पे exactly, and then it took me 2 minutes. I reflected everything that happened, all the dialogues that were said, and then I realized, this is what it is. I'll not give out the spoiler. All right, I know that. And so suffice to say, it's a film which is very real in its treatment, doesn't have any masala elements in it. ऐसा क्या सकते हैं? Correct? Okay, all right. थोड़ा हमारे viewers के लिए, उनके benefit के लिए आप कुछ story के बारे में कुछ बता सकते हैं without revealing the suspense and spoilers? If you could just give us a small synopsis. बिल्कुल. तो द मूवी इज बेस्ड ऑन द लाइफ ऑफ अ मैन नेम्ड गालिब, हु इज अ ट्रक ड्राइवर, एंड पूरे मूवी में ही इज ड्राइविंग अ ट्रक, ही इज गोइंग टू डिफरेंट प्लेसेस, ही इज डिलीवरिंग थिंग्स, ही इज पिकिंग अप थिंग्स, ऑल ऑफ दिस इज हैपनिंग, एंड उनकी लाइफ ऐसी है कि ही हैज लॉस्ट हिज वाइफ. सो उनका कैरेक्टर जो है वो बहुत ही ज्यादा सैड है. देयर इज नथिंग इन हिज लाइफ दैट ही लुक्स अप टू. देयर इज देयर आर नो अदर एलिमेंट्स प्रेजेंट इन हिज लाइफ. His work is his everything. So during the entire movie, there are very few scenes where you will see him doing something else apart from working. उनके घर जाना हो या कुछ हो, ऐसे बहुत कम scenes होंगे जो आपको movie में देखने को मिलेंगे कि हाँ ये घर गए हैं या कुछ और कर रहे हैं काम के अलावा. Either he's sitting in his truck with someone, or he's driving a truck, or he's around truck. So वो setting उतना perfect दिया है कि viewers को लगेगा कि हाँ he's you know very dedicated to his work. He's very old, उनको back pain होता था, उनको बहुत problems होते थे, but ऐसा कोई भी, he will not find an excuse to, you know, say my back is paining so I can't go. Even though his back is paining, he will go. Even if it is at night, he will go. He works a lot, probably because he wants to distract himself from everything that is happening in his life. Then there is a point in the film where a young boy comes in. And his name is Parsh. It is played by Lakshmi Saran, and Galit's role is played by Mr. Suvinder Vicky. Sorry. And you know, वो जब आते हैं, Parsh जब आते हैं, तो he feels कि यार ये तो एक young लड़का है, ये मेरा job लेकर चला जाएगा तो मैं क्या करूँगा, मैं कहाँ जाऊँगा, because there is nothing else in his life. So he's very worried about his work and all of that, and he does a lot of things to protect his job. And during the movie, you will come to know what happens. And जो उनकी wife के related जो part है, तो उनके wife के related जो part है, उसमें ऐसा है कि
उनकी वाइफ की जो बहन होती है एंड फादर होते हैं, देयर इज अ सीन जहाँ पे वो उसके गांव में आते हैं एंड दे आर डिस्कसिंग विद द सरपंच ऑफ देयर विलेज कि हम हमारे पास तो अभी कुछ भी नहीं है, मेरी बहन हमारे लिए ये सब कुछ करती थी पर अभी तो वैसा कुछ भी नहीं है, वी डोंट इवन नो व्हाट हैपेंड, व्हाई शी डाइड एंड इवन टिल द एंड यू रियली डोंट कम टू नो द एग्जैक्ट रीजन व्हाई शी डाइड एंड दैट इज वन थिंग आई फेल्ट कि अगर उसके बारे में थोड़ा अगर कुछ पता चलता तो शायद थोड़ा सा इंटरेस्टिंग होता कि हाँ दैट वुड यू नो बी वन एलिमेंट ऑफ लिटिल बिट ड्रामा जिससे थोड़ा एक्साइटमेंट आता और थोड़ा और इंटरेस्ट लेवल बढ़ जाता. ओके ओके ऑलराइट ग्रेट. गालिब जिस एक्टर ने प्ले किया उनका परफॉर्मेंस कैसे लगा आपको, एक्टिंग कैसे लगा सुविंदर? बहुत ही ज्यादा उनका सुविंदर एक्टिंग वॉज अमेजिंग. उन्होंने जैसे उनके इमोशंस पोर्ट्रे किए, उनका फेशियल एक्सप्रेशन जैसे था, उनका जो बियर्ड था, मतलब यू नो यू विल रियलाइज कि हिज बियर्ड इज अनकेम्प्ड, ही इज ड्रेस्ड अनटाइडली, मतलब किसी को भी पता चलेगा ही इज लीस्ट इंटरेस्टेड अबाउट हिज लुक और एवरीथिंग दैट मैटर्स टू हिम इज हिज वर्क. उसके अलावा उनको कुछ भी नजर नहीं आएगा क्योंकि उनको ऐसे है कि मेरे लाइफ में और बचता ही क्या है, काम के अलावा मुझे और करना ही क्या है. तो जिस तरीके से उनका कैरेक्टर उन्होंने पोर्ट्रे किया है वो बहुत ही अच्छा उन्होंने किया है, जिससे पता चलेगा कि हाँ आई हैव लॉस्ट माय वाइफ, यस आई एम अपसेट एंड द वे ही हैज प्लेड हिज रोल फ्रॉम द स्टार्ट टिल द एंड हिज एक्टिंग वॉज कॉन्स्टेंट. ऐसा कहीं पे भी तुम्हें लगेगा नहीं कि ऊपर नीचे हो रहा है, वो सैड है, वो सैड के सैड ही है पूरे मूवी. जो रियलिज्म लेकर आया उसके बारे में आपका क्या कहना है, कितना अच्छा लगा आपको और कितना इम्पैक्ट लाता है वो रियलिज्म इस फिल्म में व्यूअर पर? ओके सो आई रेड अप दैट इवान का जो स्टाइल है इट इज लाइक दैट the scenes that he shoots, जो एक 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 सीन होंगे वो he will keep it a little lengthy, even the movie that he has done before, उसमें भी उनके जो scenes है वो थोड़े लंबे है, but that if this is my personal opinion that if the scenes would have been a little shorter, then probably the movie का pace जो होता वो थोड़ा सा बढ़ जाता and जो excitement level है वो भी you know it would have matched the level, but because the scenes are very lengthy, कुछ कुछ मैं सोच रही थी कि इतना क्यों खींचा है. But then after I watched the movie and when I read about his direction style, I came to know that no, this is his style and this is what he does. Okay, all right. ठीक है, staying true to his style, he has directed this movie also as per his style, yes, for which he is known for. Okay, great. जाने से पहले शुभू, very quickly, कितना stars देंगी आप out of 5 for this film? 3.5. 3.5, okay, all right. That's it from Shubhu and myself. अगर आप लोग देखोगे milestone यानी मील पत्थर तो हमें जरूर बताना आपका क्या take है, क्या राय है इस film को लेकर. चलिए for the moment, tata. Tata from Shubhu as well. Tata.